भाभी खाना लगाओ, भूख बहुत जोर लागी। अरे भाभी कितना समय लागी अबे। अब तू गया बेटा, अब तू गया। देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। देख हम क्या कर रही तुम? खाना खा लो। अरे यार आदमी तुलसी के साथ खा के ऐसे खाना खा जाता। अरे यार दवाई नहीं करा सकते हो? दवाई करा सकते। दवाई नहीं करा सकते हो? अरे कहाँ कहाँ बता। जियो खा के हमारा नहीं पता। हुआ कहाँ देख रहे हो? खाना चाहो लो। अरे यार ये आदमी क्या पर है? हुआ क्या करती हो भाई? हम यहाँ खाना खतियम दिन जाती हुआ। दवाई नहीं करा। अरे कहाँ हुआ करती हो? तुम्हारा खांसी अब कहाँ चले गए? अरे लई हो फिर गायब हो गए। अरे यार ये ससु अच्छा अरे हुआ कहाँ देख रहे हो? खाना पे आओ। अरे लई हो खाना। जी उठा तुम्हारी खांसी पकड़ के। कैसा तुम्हारा खांसी? कहाँ भगियो बहुत याद तो चट